दोस्तों अब लगाते हैं इसकी हेड गैस्केट। आप देख सकते हैं हमारा पूरा काम कंप्लीट हो गया, साइड लगा दिया, गियर बॉक्स में फिट कर दिया। अब इसमें गैस्केट लगाते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं अब इसमें गैस्केट लगा दिए। अब इस हेड को उठाते हैं। दोस्तों हेड लगाते हैं। हेड हमने धो लिया, इसके हेड को उठाते हैं।